Hi guys and welcome back. My name is Baljeet. You are watching English Class YouTube channel. So here I am with another video of English vocabulary where you are going to learn about the spices. Yes, मसाले मसालों के बारे में आपको पता होगा कि मसाले क्या होते हैं जो हम वेजिटेबल्स यानी खाने में हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है, सब्जियों में और दूसरी चीज़ों में। उन मसालों के नाम हमें हिंदी में पता होते हैं बट इंग्लिश में उनको जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारी वोकेबलरी जो है वो सभी चीज़ों पे डिपेंड करती है। वो चाहे कोई भी सामान हो, कोई भी चीज़ हो, तो मसाले यानी स्पाइसेस भी एक ऐसी चीज़ है जिनके बारे में हमें इंग्लिश में पता होना चाहिए कि उन चीज़ों को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो आज का वीडियो उसी पे बेस्ड है। हम आज सीखेंगे मसालों के नाम यानी स्पाइसेस नेम इन इंग्लिश। तो चलिए शुरू करते हैं। Alright, so let's get started with this. This is काली मिर्च है, ब्लैक पेपर, ब्लैक पेपर। याद रखिएगा पेपर नहीं बोलना है आपको, पेपर बोलना है, ठीक है। तो प्रोनाउंसिएशन पे भी आप ध्यान दीजिएगा। इट्स ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च। ये है लाल मिर्च। लाल मिर्च को कहते हैं रेड चिली, रेड चिली। वहीं लाल मिर्च पाउडर को बोलते हैं रेड चिली पाउडर, रेड चिली पाउडर। मिर्च के बाद आता है हल्दी का नंबर। हल्दी को इंग्लिश में बोलते हैं टर्मरिक, टर्मरिक, ठीक है, टर्मरिक यानी हल्दी। अब मिर्ची और हल्दी के बाद आता है नंबर नमक का। नमक को आई थिंक सबको पता होगा, नमक इज नोन एज सॉल्ट, सॉल्ट, ठीक है, सॉल्ट यानी नमक। अच्छा, हमारी किचन में नमक की तरह ही एक और चीज होती है जो बिल्कुल नमक जैसी लगती है, सेम नमक जैसा ही टेक्सचर होता है उसका। वो होता है खाने वाला सोडा या फिर जिसे मीठा सोडा कहा जाता है। इसे इंग्लिश में कहते हैं बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा। ये दिखने में बिल्कुल नमक की तरह ही होता है बट टेस्ट थोड़ा सा फर्क होता है। आप टेस्ट करके अगर इसको देखते हैं तो अजीब सा थोड़ा सा टेस्ट होता है इसका नमक से, लेकिन दिखने में बिल्कुल नमक जैसा होता है। इसे बेकिंग सोडा कहते हैं। अच्छा, बेकिंग सोडा के बाद अब आती है बेकिंग पाउडर की बारी। बेकिंग पाउडर को इंग्लिश में बेकिंग पाउडर ही बोलते हैं, ठीक है। काफी लोगों को लगता है कि बेकिंग सोडा को इंग्लिश में, बेकिंग पाउडर को इंग्लिश में बेकिंग सोडा बोलते हैं बट ऐसा नहीं है, दोनों चीजें अलग अलग होती हैं। बेकिंग सोडा हम यूज करते हैं जो हम स्नैक्स बनाते हैं उनमें यूज होता है, जैसे पकौड़े या पूरियां वगैरह जो बनाते हैं। बेकिंग पाउडर जो यूज होता है वो यूज होता है जो चीजें हम बेक करते हैं बेसिकली, जैसे केक्स बनाते हैं या फिर कुकीज या बिस्किट्स वगैरह बनाते हैं, ब्रेड, उनमें बेकिंग पाउडर यूज होता है, ठीक है। और दोनों का टेक्सचर भी डिफरेंट होता है। बेकिंग सोडा जो है वो दिखने में नमक के जैसा या सॉल्ट के जैसा लगता है, आप उसको हाथ लगाएंगे तो बिल्कुल वैसे ही लगता है। बेकिंग पाउडर थोड़ा सा फाइन होता है, मतलब थोड़ा ज्यादा बारीक होता है। उसका टेक्सचर थोड़ा सा मैदा जो होता है, मैदा उसके जैसा टेक्सचर होता है उसका, ठीक है। तो ये दोनों में डिफरेंस होता है। अब है काला नमक। काला नमक जो है उसको हम कहते हैं ब्लैक सॉल्ट, ठीक है। जो नॉर्मल नमक होता है उसको सॉल्ट बोलते हैं, जो काला नमक होता है उसको ब्लैक सॉल्ट बोलते हैं। अच्छा, अब ये है हींग। हींग को बोलते हैं एसेफेटिडा, एसेफेटिडा, ठीक है। हींग यानी एसेफेटिडा। ये है केसर, इसको बोलते हैं सेफ्रन, सेफ्रन, जो इसका कलर होता है वही इसका नाम है सेफ्रन। ये है मेथी दाना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं फेनुग्रीक सीड्स, फेनुग्रीक सीड्स, ठीक है। और जो मेथी, जो ग्रीन मेथी होती है, हरी मेथी होती है, उसको बोलते हैं फेनुग्रीक लीव्स और इसको बोलते हैं फेनुग्रीक सीड्स, ठीक है। ये है कोरिएंडर सीड्स यानी धनिया, ठीक है। इसको भी कोरिएंडर धनिया, जो ग्रीन धनिया होता है, हरा धनिया होता है, उसे कोरिएंडर लीव्स बोलते हैं। और ये जो सूखा धनिया होता है, ठीक है, साबुत धनिया होता है, इसे कोरिएंडर सीड्स बोलते हैं। ऑलराइट, अब ये है कोरिएंडर पाउडर, मतलब कोरिएंडर सीड से ही जो पाउडर बनता है, धनिया से जो पाउडर बनता है उसे धनिया पाउडर बोलते हैं और इंग्लिश में कोरिएंडर पाउडर बोलते हैं। ये है सूखी अदरक जिसे सौंठ कहते हैं, इंग्लिश में इसे कहेंगे ड्राई जिंजर, ड्राई जिंजर, ड्राई जिंजर यानी सौंठ। दोस्तों ये है लौंग और लौंग को कहते हैं क्लोव्स, क्लोव्स यानी लौंग। ये है दालचीनी, इसे कहेंगे सिनेमन स्टिक्स, सिनेमन स्टिक्स यानी दालचीनी। ये है तेज पत्ता,
इसे कहते हैं बे लीव्स, बे लीव्स। ये है कड़ी पत्ता, इसे इंग्लिश में करी लीव्स कहते हैं, करी लीव्स यानी कड़ी पत्ता। ये है छोटी इलायची, इसे इंग्लिश में कहते हैं ग्रीन कार्डेमम, ग्रीन कार्डेमम यानी छोटी इलायची। वहीं बड़ी इलायची को बोलते हैं ब्लैक कार्डेमम, ब्लैक कार्डेमम। दोस्तों ये है खसखस, इसे बोलते हैं पॉपी सीड्स, पॉपी सीड्स यानी खसखस। ये है जीरा, जीरे को इंग्लिश में बोलते हैं क्यूमिन सीड्स, क्यूमिन सीड्स यानी जीरा। ये है जायफल, जायफल को बोलते हैं नटमेग, नटमेग यानी जायफल। ये है जावित्री, जावित्री को इंग्लिश में बोलते हैं मेस, मेस। ये है सौंफ, सौंफ को इंग्लिश में बोलते हैं फेनल सीड्स, फेनल सीड्स यानी कि सौंफ। अजवाइन, अजवाइन को कहते हैं कैरम सीड्स, कैरम सीड्स यानी अजवाइन। ये है राई या फिर सरसों, इसे इंग्लिश में बोलते हैं मस्टर्ड सीड्स, मस्टर्ड सीड्स। दोस्तों ये है तिल, और तिल को कहा जाता है सीसेम सीड्स, सीसेम सीड्स। अमचूर, ड्राई मैंगो पाउडर, ठीक है, ड्राई मैंगो पाउडर यानी कि अमचूर। और ये है लास्ट में इमली, इमली, इमली को कहते हैं टैमरिंड, टैमरिंड, ठीक है, टैमरिंड यानी इमली। सो दोस्तों ये थे मसाले यानी स्पाइसेस के नाम इंग्लिश में। मैंने कोशिश की है कि जितने भी कॉमन मसाले हैं सभी के नाम इसमें इस वीडियो में ऐड कर सकूं, बट अगर मैंने कुछ मिस कर दिया हो तो आप मुझसे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए, और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं इस चैनल की, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। साथ ही में बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी आगे आने वाली जो भी वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग इट, बाय बाय।